हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे न्यू शेप। आज हमारी थर्ड ट्विस्टर क्लास है, तो आज हम सीखेंगे बॉल। तो उसका एक बार कोड लिखो, 1/2 आउट कॉमा 3 टाइम्स 1/2 इन कॉमा 3/2 आउट कॉमा जॉइंट कॉमा CM कॉमा 2/2 आउट कॉमा 3/2 इन कॉमा जॉइंट कॉमा CM कॉमा 2/2 आउट कॉमा 3/2 इन कॉमा जॉइंट कॉमा 2 इन कॉमा 3 आउट कॉमा जॉइंट कॉमा CM कॉमा 2 इन कॉमा 3 आउट कॉमा जॉइंट। डन। ठीक है, डन नहीं हो गया मतलब। चलो अब बनाते हैं, हम शुरू करते हैं। 1/2 आउट 3 टाइम्स 1/2 इन 3/2 आउट जॉइंट। अब कलर मैच, इसका कलर मैच मतलब इसकी जैसा कलर, ये देखो ये रहा इसका जैसा कलर। ठीक है, अब 2/2 आउट 3/2 इन जॉइंट। फिर यहाँ से इसकी कलर इमेज हुई ये। अब 2/2 आउट 3/2 इन 2/2 आउट 3/2 इन। अब इसके बाद इसको इससे जॉइंट। अब इसकी कलर मैच ये। अब उल्टा हो जाएगा 2 इन 3 आउट। अब जॉइंट। अब इसके बाद हम करेंगे, अब इसके बाद इसकी कलर इमेज ये। अभी थोड़ा सा अटकेगा, फटाफट 2 आउट कर देना और 3 इन। ठीक है, 1 और 2 3 इन। और फिर ये ऐसे जॉइंट। अब फिर इसकी कलर इमेज ये बनी है हमारी बॉल। ये तो बहुत सिंपल है। मैं आपको एक और बार बना के दिखाता हूँ, बड़ी फास्ट। चलो एक और बार बनाते हैं। 1/2 आउट 3 टाइम्स 1/2 इन, ऐसे फिर CM कलर मैच, फिर जॉइंट, फिर 2/2 आउट 3/2 इन, फिर जॉइंट। अब इसकी कलर मैच वाइट का ये। अब 2/2 आउट 3/2 इन। अब फिर ये ऐसे जॉइंट। अब इसकी कलर मैच, अब 2 इन 3 आउट। अब जॉइंट। अब इसकी कलर मैच, अब 2 आउट, फिर से 3 इन, फिर जॉइंट। अब इसकी कलर मैच ये। ठीक है, अब ये बन गया हमारी एक और बार बॉल। इसे जोर से मत फेंकना, नहीं तो ये टूट जाएगी। चलो अब हम सीखते हैं रूस्टर। ठीक है, तो देखो हमको रूस्टर कैसे बनानी है। रूस्टर का पहले कोड बताता हूँ मैं। लिखो 1 कॉमा 2/2 इन कॉमा 2/2 इन कॉमा 1/2 इन कॉमा MI कॉमा 2/2 आउट कॉमा 3 कॉमा 2 कॉमा 3/2 जॉइंट कॉमा MI कॉमा 3 2। ठीक है, अब हम करते हैं शुरू। पहले है 1, यह फिर है 2/2 इन, यहाँ से फिर 2/2 इन। अब इसके बाद है 1/2 इन 1/2 इन। अब कलर इमेज के बाद है मिरर इमेज के बाद है 2/2 आउट 2/2 आउट। अब कलर मैच मिरर इमेज, फिर 3। ठीक है, 2/2 आउट। पहले 2/2 आउट कैसे करते हैं, इसको हमें इसमें ऐसे करना है। ठीक है, इसमें कैसे करते हैं, ऐसे। अब इसके बाद हमारा है 3, फिर है 2। अब 2 के बाद है मिरर इमेज। इसकी मिरर इमेज बनेगी ऐसे। इसकी मिरर इमेज ऐसे अटकेगा 1 2 3 4। इसके बाद उनको ऐसे घूमते हैं। ठीक है, ऐसे। अब ये इधर आएगा। अब इसके बाद सबकी मिरर इमेज है, जैसे हम स्वयं बनाते हैं ना। देखो ऐसे मिरर इमेज, ऐसे इसकी मिरर इमेज, फिर इस मिरर इमेज है जैसे। इसके बाद ऐसे, फिर इसकी मिरर इमेज, फिर इसकी मिरर इमेज, फिर ऐसे,
ठीक है, अब इतने बन गए। इसके बाद ऐसे ऐसे करके इसको स्ट्रेट। अब इसके बाद है 3 2 3 लास्ट, सॉरी 3 2, ये 3 और ये ऐसे 1। तो ये बन गई हमारी हैन, यानी कि रूस्टर। हैन, रूस्टर, कॉक जो बोल सकते हो। और जैसे हमने शिप स्वैन में टेबल प्रेस बनाई थी ना, ऐसे ही इसमें कुछ बनता है। एक बार आपको एक और बार रूस्टर बना के दिखाता हूँ, फिर आपको सिखाता हूँ मैं की। ठीक है, रूस्टर के बाद है की। अब देखो की कैसे, पहले रूस्टर को बनाते हो। चलो 1 2 हाफ इन, 2 हाफ इन, 1 मिरर इमेज, 1 हाफ इन, मिरर इमेज, 2 हाफ आउट, 3 2 3 हाफ जॉइंट, मिरर इमेज, मिरर इमेज, मिरर इमेज, स्ट्रेट, 3 2। ठीक है, ये कलर बन गया हमारी रूस्टर। अब बड़ी हैंडल वाली चाबी बनाने के लिए हम ऐसे इसको ऐसे रहने देंगे, इसको ऐसे कर देंगे। ये बड़ी हैंडल वाली चाबी बन गई। एक चाबी और है जिसमें हम हैंडल छोटा है और ये ज़्यादा बड़ा है। इसको पहले एक बार स्ट्रेट करो। ठीक है, की बताता हूँ मैं, की का लिखो। पहले लिखो 1 कॉमा 2 हाफ इन, कॉमा 2 हाफ इन, कॉमा 1 हाफ इन, कॉमा MI, कॉमा 2 हाफ आउट, कॉमा 5, कॉमा 2, कॉमा 5 जॉइंट, कॉमा MI, कॉमा MI, कॉमा MI। ठीक है, अब करते हैं, हम बनाते हैं हम की 1। ठीक है, 1 2 हाफ इन, 2 हाफ इन, फिर 1 हाफ इन, फिर मिरर इमेज, फिर 2 हाफ आउट, फिर 5, फिर 2 5 2, फिर 5 जॉइंट, फिर 5 जॉइंट। ठीक है, 5 जॉइंट देखो ऐसे है ना, ये देखो ऐसे पहले करा 5 हमने, 5 फिर 2 बन गया। अब इसके बाद ये अटकेगा ना, ऐसे अटकेगा। इसको नहीं अटकने के लिए ये ऐसे बन जाएगा। अब इसके बाद हमको फटाफट 2 जॉइन कर देंगे। जैसे ये ऐसे, ठीक है, ये ऐसे। 1 मिनट एक और बनाते हैं। अगर नहीं आए तो यही से एक और बनाता हूँ। ठीक है, 2 हाफ इन, 1 हाफ इन, ये, फिर 2 हाफ आउट, 5 2, फिर ये। ठीक है, फिर ऐसे, फिर ऐसे। अब इसके बाद ये जॉइंट हो जाएगा तो हम इसे ऐसे, ठीक है, कैसे जॉइंट, ऐसे। अब जॉइंट करने के बाद हमको ऐसे करना, ऐसे जॉइंट होने के बाद हमको एक और मिरर इमेज बना। अब इसकी मिरर इमेज बनानी है हमको फिर से एक और बार, तो हम इसे ऐसे कर देंगे, फिर ऐसे। अब ये देखो ये हन बन गया, लेकिन ये दूसरी वाली हन बनी है ना, वो बड़ा, ये बड़ा बना, ये छोटा बना है। अब हम इसे ऐसे और इसे ऐसे, और फिर ये 2 को हिला देंगे ऐसे, फिर ये ऐसे। ये बन गई हमारी की। ठीक है, ताला खोल सकते हो ऐसे। बस ये रूस्टर जैसे ही है, बस उसमें देखो ये बड़ा बना था ना, उसमें ये बड़ा बना था और ये छोटा बना था। इसमें ये बड़ा बना है और ये छोटा बना है। ठीक है, अब हम सीखेंगे क्यूब स्टैंड।
क्यूब स्टैंड हमको सीखना है। देखो कोड लिखता हूँ, बोलो मैं, देखो लिखो कोड लिखो, क्यूब स्टैंड इक्वल्स टू, तो देखो क्यूब स्टैंड ना ऐसे बनता है। तो क्यूब स्टैंड का कोड मैं कल बताऊँगा। और ये देख लो, आप इस पर क्यूब रख सकते हो। और थैंक यू, बाय बाय बाय। लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर निर्वेश हो। अब अगला शो कल आएगा, उसमें हम क्यूब स्टैंड सीखेंगे, पीकॉक सीखेंगे और रॉकेट सीखेंगे। ठीक है, फिर हमारे पास एक शेप जाएगी जिसका नाम है यूएफओ, फिर वो हम लास्ट शेप में सीखेंगे। बाय बाय, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब निर्वेश हो। बाय बाय।